क्या आपने कभी सोचा है कि वुडपेकर का दिमाग फटकर बाहर क्यों नहीं आता? क्योंकि यह सिर्फ 1 सेकंड में लगभग 20 बार पेड़ पर अपनी चोंच मारकर उसमें छेद कर देते हैं। इतनी तेजी से चोंच मारने पर वुडपेकर के सिर पर लगभग 1000 से 1400 तक का जी फोर्स लगता है। यह फोर्स इतना ज्यादा है कि इंसान पर सिर्फ 100 जी फोर्स लगते ही कि इंसान कुछ ही पलों में मर भी सकता है। लेकिन वुडपेकर इतने फोर्स को भी आसानी से झेल लेते हैं। वेल, ये ऐसा इसलिए कर पाते हैं क्योंकि इसके दिमाग और खोपड़ी के हड्डियों के बीच एक स्पॉन्ज बोन जैसा शॉक एब्जॉर्बिंग टिश्यू होता है, जो तकिए की तरह काम करता है और झटकों की सारी एनर्जी एब्जॉर्ब करके दिमाग के चीथड़े होने से बचा लेता है।